लगाया गया है वो ब्रांड्स पर लगाया गया है, जबकि वो ड्रग कई और कंपनियों के सिरप भी बेच रहे हैं। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 9 बच्चों की मौत हुई है। इसके अलावा राजस्थान में भी 2 बच्चों की मौत की खबर सामने आई। बताया जा रहा है कि जो कफ सिरप डॉक्टर के द्वारा उन्हें बताई गई थी, उस कफ सिरप का उपयोग किया, जिसके चलते बच्चों की किडनी फेल हुई और किडनी फेल के कारण उनकी मौत हुई है। मेरे साथ किडनी एक्सपर्ट डॉक्टर संजय गुप्ता जी हैं, उनसे बातचीत करेंगे, समझेंगे कि आखिरकार किन कारणों से कफ सिरप के साइड इफेक्ट होते हैं और क्या क्या फायदे और नुकसान होते हैं। सर, हाल ही में खबर आई छिंदवाड़ा की, आपने देखी, राजस्थान से भी खबर आई कि बच्चों की मौत हो रही। उसका बताया जा रहा है कि जो डॉक्टर के द्वारा कफ सिरप रिकमेंड की गई थी, उसका उपयोग किया गया, उससे उन बच्चों की मौत हुई। देखिए, मैं डॉक्टर के द्वारा कफ सिरप रिकमेंड करी गई वो तो बात ठीक है, चूंकि कफ सिरप जो है वो ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया के रिकमेंडेशन के बाद ही या सीडीएसको की जांच के बाद ही, उनको लाइसेंसीकरण के बाद ही मार्केट में आती है, तो वो निश्चित तौर पे मेडिकल स्टोर्स पे अवेलेबल रही होगी। अभी तो हमारे हिंदुस्तान में क्या होता है, जो प्राथमिक ट्रीटमेंट होता है वही मेडिकल स्टोर से शुरू होता है। यानी आदमी डॉक्टर के पास जाने की बजाय छोटे मोटे इलाजों के लिए, कफ वगैरह के इलाजों के लिए तो डॉक्टर्स के पास ही जाता है। जहां तक छिंदवाड़ा की आप बात कह रहे हैं, वो शायद गांव में भी कुछ समय तक इलाज हुआ और वो सरकारी अस्पताल बड़े लेट पहुंचे वो पेशेंट्स। तो जो उन्होंने कफ सिरप का सेवन किया, वो मेरे ख्याल से वो प्रॉपर क्वालिफाइड लोगों के द्वारा नहीं किया गया था। मैं बहुत श्योर नहीं हूं, लेकिन घटना कुछ ऐसी है। और इसके बाद जब वो सरकारी अस्पताल पहुंचे तब पता चला कि उनको मल्टी ऑर्गन फेलियर है और उसमें किडनी फेलियर प्रमुखता से है। अब ये पेशेंट्स को छिंदवाड़ा से नागपुर रेफर कर दिया गया। नागपुर में भी किडनी स्पेशलिस्ट लोगों ने उनको देखा है। किडनी फेलियर का कारण वो पता नहीं लगा पा रहे थे इमीडिएटली। फिर उन्होंने जब एक बच्चे की बायोप्सी करी है, तो बायोप्सी के अंदर किडनी के अंदर ऑक्जेलिक एसिड के क्रिस्टल्स पाए हैं। वहां से रेट्रोस्पेक्टिवली उन्होंने सोचते हुए ये पाया कि ये कफ सिरप के अंदर जो एक्सिपिएंट होते हैं, ये एक्सिपिएंट का मतलब ये होता है कि जो कफ सिरप की जो फॉर्मुलेशन होती है, जो दवाई होती है, उसका टेस्ट अच्छा नहीं होता, तो उसको थोड़ा सा स्वीटनिंग करने के लिए, उसको पैलेटेबल बनाने के लिए उसके अंदर एक्सिपिएंट्स मिलाते हैं। और ये एक्सिपिएंट्स या तो सॉर्बिटॉल होता है, या प्रोपिलीन ग्लाइकोल होता है, या फिर ये ग्लिसरीन होता है जिसे हम ग्लिसरॉल कहते हैं। अब ये कंपाउंड्स में डाइथिलीन ग्लाइकोल जो सिमिलर प्रॉपर्टीज की कंपाउंड होती है, परंतु जिसका मानव शरीर के लिए यूज नहीं किया जा सकता है और जो इंडस्ट्रियल यूज के लिए होता है, जो बहुत विषैला और टॉक्सिक होता है, परंतु उसकी मिलावट इसके अंदर पाई गई। और सिरप के अंदर, जी हाँ, जो सिरप के अंदर पाई गई। और मैं आपको बता दूं कि कोई भी सिरप जो होता है उसके अंदर एक्सिपिएंट्स मिलाए जाते हैं, क्योंकि फॉर एग्जांपल आप मान लें कि बुखार उतारने के लिए पैरासीटामोल का सिरप होता है। अब ये पैरासीटामोल पानी में तो घुलता नहीं है, तो इसका सिरप कैसे बन जाता है? तो उसके लिए सॉल्वेंट यूज होता है, परंतु ये सॉल्वेंट मानव के लिए परमिटेड होता है, उपयोग के लिए परमिटेड होता है। तो ये सॉल्वेंट जो है वो प्रोपिलीन ग्लाइकोल है, उसमें पैरासीटामोल को घोलते हैं और वो बाद में पानी के अंदर डिसॉल्व हो जाता है। तो इस तरीके से ये फॉर्मुलेशन किया जाता है। ये फार्मेकोलॉजी वाले लोग जो हैं वो बहुत अच्छे से जानते हैं और सभी जगह पालन होता है और इसकी परमिटेड लिमिट्स हैं और इसके बड़े स्ट्रिंजेंट क्राइटेरियाज हैं। सर, जो मतलब पदार्थ, यानी कि शुद्ध भाषा में हिंदी में कहें केमिकल, जो इंडस्ट्रीज एरिया में यूज किया करना चाहिए इंडस्ट्रीज के तौर पर, उनको मानव जीवन के लिए उपयोग किया गया, पहली बात। दूसरा सर, छिंदवाड़ा प्रशासन ने एक्शन लिया 2 ब्रांडेड कंपनियों की जिनकी कफ सिरप बच्चों ने इस्तेमाल की थी, उन पर बैन लगा दिया गया। लेकिन सिमिलर ड्रग्स में अनेक कंपनियां मध्य प्रदेश में ड्रग्स अप्लाई कर रही हैं, जिनकी तमाम प्रकार की सिरप मार्केट में उपलब्ध है। जी, मेरे ख्याल से इसमें बड़ी विस्तृत जांच होना चाहिए और हमारी जांच एजेंसियां जो इस काम के लिए बनी हुई हैं, उनको जांच करके ये देखना चाहिए कि बाकी अन्य ब्रांड्स में भी इसी प्रकार का एक्सिपिएंट के अंदर कोई ना कोई कंटामिनेशन तो नहीं है। क्या ये कंटामिनेशन था या ये डेलिबरेट अटेम्प्ट था कि सस्ते के चक्कर में डाइथिलीन ग्लाइकोल का यूज किया गया बजाय ग्लिसरॉल यूज करने के? तो ये कहना, ये तो सब जांच का विषय है और इसके लिए जो रेगुलेटरी एजेंसीज हैं वो अपना करेंगी काम। छिंदवाड़ा कलेक्टर साहब का मैं जो स्टेटमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने बड़े अच्छे निर्देश दिए हैं कि बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी चीज यूज ना करें, परंतु जहां तक ये बात आती है कि हमें शुद्धता जांचनी है दवाइयों की, तो उसकी एजेंसीज अलग हैं, उनका काम अलग है। डॉक्टर तो प्रिस्क्रिप्शन देते ही हैं और अमूमन लोग उसी हिसाब से अपना इलाज ट्रीटमेंट कराते हैं, विश्वास के साथ, भरोसे के साथ, क्योंकि डॉक्टर को भगवान का दर्जा भी दिया गया था। लेकिन सर, मार्केट में डॉक्टर ने, अगर डॉक्टर देते हैं ड्रग्स का कि आपको इस ड्रग का उपयोग करना है, सिरप का ब्रांडेड, बहुत अमूमन कम डॉक्टर ही ब्रांडेड का नाम लेते हैं, लेकिन मार्केट में तमाम प्रकार की सिरप मिल रही हैं, अलग अलग कंपनियों की सिरप है। तो ऐसे में चयन कैसे करें कि कौन सी सिरप बेहतर है, कौन सी बेहतर नहीं है, कौन सी मानव के लिए सही है, कौन सी बच्चों के लिए सही है?
ये आपका सवाल बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया सवाल है। ये तो प्रश्न डॉक्टरों के लिए भी एक तरीके से हमें कंफ्यूज कर देने वाला है कि कौन से करें, परंतु हम अपने, चूंकि आई बीइंग ए प्राइवेट प्रैक्टिशनर, मुझे खुली छूट है कि मैं पेशेंट को जो बेस्ट से बेस्ट है, जो मेरी निगाह में बढ़िया है, उसको मैं लिखूं। तो मैं तो वही लिखता हूं जो कि स्टैंडर्ड कंपनीज हैं, जो कि अच्छी बड़ी बड़ी नामचीन कंपनियां हैं, उनके क्वालिटी कंट्रोल्स बहुत अच्छे होते हैं। परंतु जो छोटी छोटी जगहों पे कंपनियां स्थापित हैं, जिनके की कोई अपने को शुद्धता मालूम नहीं है, जिनकी क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर भरोसा नहीं है, तो ऐसी कंपनियों को हम भी रिकमेंड नहीं करते। इसलिए अच्छी बात यह है कि मरीज या तो सरकारी अस्पताल में जाएं, और सरकारी अस्पताल का डॉक्टर जिस प्रकार का प्रिस्क्रिप्शन लिख रहा है, क्योंकि मुझे आज भी विश्वास है कि सरकार ने भी जो दवाएं मंगाई होंगी वो मानकों पे खरी होंगी, और यदि नहीं है तो सरकार अपनी स्वयं की दवाओं की जांच करवाए सबसे पहले। और जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, जो सब जानते हैं उस चीज को, तो उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो निश्चित तौर पे बेहतर होते हैं, थोड़ा कीमत उनकी ज्यादा होती है। हम आपको बता दें कि पैरासीटामोल की गोली 5 रुपए 50 पैसे से लगा के और 15 रुपए तक की आती है। अब आप बताइए कि जब प्राइस में इतना वेरिएशन है तो जरूर क्वालिटी कंट्रोल में भी वेरिएशन होगा। छिंदवाड़ा में जो सिरप पहुंची थी उसका निर्माण तमिलनाडु और हिमाचल की कंपनी के द्वारा किया गया। राजस्थान में जो सिरप पहुंची थी उसका मध्य प्रदेश यानी कि इंदौर की कंपनी से मैन्युफैक्चरिंग हुई है। सर, इसके अलावा तमाम मेडिकल स्टोर हैं, तमाम बड़े ब्रांड्स हैं, वही दवाई जैसे आपने बताया कि 25 पैसे 50 पैसे में मिलती है और 15-20 रुपए की, तो ऐसे में एक आम आदमी कैसे चयन करे कि कौन सी कंपनी बेहतर हो सकती है, कौन सी दवाई उसके लिए बेहतर हो सकती है जिसका उसके बेनिफिट्स हो, नुकसान ना हो? चयन का अधिकार आज भी आम आदमी के पास नहीं है, चयन की सूझबूझ आम आदमी के पास नहीं है, मैं तो ये कहूंगा, क्योंकि किसी भी दवा का कोई विज्ञापन तो होता नहीं है कि मेरा माल सबसे बेहतर, तो ऐसा तो होता नहीं है। तो हमें किस पे विश्वास करना पड़ेगा? हमें भारत की ड्रग कंट्रोलर एजेंसीज पे विश्वास करना पड़ेगा कि उन्होंने जिस भी दवा को मान्यता दी है, जो दवा आज एक मेडिकल स्टोर पे रखी हुई है, वो ड्रग कंट्रोलर के द्वारा मान्यता प्राप्त दवा है। ये दवाई भी तो मान्यता प्राप्त थी सर। अब ये जांच एजेंसी इसकी जांच का विषय है कि वो मान्यता प्राप्त होने के बावजूद भी उसमें जहरीला पदार्थ कैसे निकला, तो ये तो उनके ऊपर है ना। बेसिकली डॉक्टर्स जो भी प्रेस्क्राइब करते हैं, तो मेरा मानना यह है कि जो डॉक्टर्स प्रेस्क्राइब कर रहे हैं, और खास तौर से क्वालिफाइड डॉक्टर्स प्रेस्क्राइब कर रहे हैं, कृपया उन प्रोडक्ट्स पर जाएं और दूसरे प्रोडक्ट्स पर ना जाएं, क्योंकि ये प्रोडक्ट्स हमारे द्वारा आजमाए हुए होते हैं। हम कभी कोई नई दवा नहीं लिखते हैं, और अगर नई दवा आती भी है तो वो कंपनी द्वारा कम से कम 8 या 10 CME से गुजरने के बाद डॉक्टर्स उसको एक्सेप्ट करते हैं, इतनी आसानी से एक्सेप्ट भी नहीं करते हैं। तो खाली आप उसको थियोरेटिकली अगर हमको बता भी देंगे कि ये नई दवा है, वी आर नॉट गोइंग टू यूज दैट, जब तक कि हम अपने एक्सपीरियंस की कसौटी पे उस दवा को नहीं नाप लेते, तब तक हम उसके प्रिस्क्रिप्शंस करते ही नहीं। यानी कि या तो क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाएं या सरकारी अस्पताल में भरोसा करें। बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। या तो क्वालिफाइड डॉक्टर्स के पास जाएं, जो वो लिख रहे हैं वो बेहतर है, या सरकारी अस्पतालों में, क्योंकि मैं आज भी मानता हूं कि सरकारी अस्पताल के जो चिकित्सक हैं वो हमेशा स्टैंडर्ड दवाएं लिखेंगे। सर, एक आखिरी सवाल है मेरा कि जो तमाम दवाइयां आ रही हैं, राज्य सरकार और केंद्र सरकार की जो एजेंसियां हैं वो जांच करती हैं, कई प्रकार की इनकी जांच होती है, उसके बाद मार्केट में आती हैं, लेकिन आज भी कई इलाकों में इस तरह की खबरें आई, छिंदवाड़ा की भी बात करूँ, राजस्थान की बात करूँ, क्वालिफाइड दवाइयां भी जो बेहतर खरा नहीं उतर रही, इनको लेकर क्या करना चाहिए? अब देखिए, मैं तो इस मामले में, मैं एक चिकित्सक हूं, तो मैं इस मामले में बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं रख सकता, लेकिन मेरा सुझाव ये है कि हमारे यहाँ की जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज हैं, जो ड्रग कंट्रोल अथॉरिटीज हैं, दे शुड बी वेरी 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 स्ट्रिक्ट अबाउट इट, क्योंकि जान का सवाल है। अगर पेशेंट ठीक ना हो रहा हो तो वो बात अलग है कि दवाई इनइफेक्टिव हुई, वो एक अलग बात है, लेकिन दवाई जहरीली हो गई, वो ज्यादा मुश्किल भरा क्षण होगा। यानी कि छिंदवाड़ा में जिन सिरप से मौत हुई है, सिमिलर ड्रग की जो मध्य प्रदेश में अलग अलग जगह सभी जांच, बिल्कुल जांच होनी चाहिए, उसके हर एक बैच की जांच होना चाहिए, और उनमें से जो भी अमानक पाई जाती है उनके खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई और मानव वध के धाराओं में कार्रवाई होना चाहिए। तो बिल्कुल ये थे डॉक्टर संजय गुप्ता जो बता रहे थे कि राज्य और केंद्र सरकार की जो तमाम एजेंसियां होती हैं, अनेक मानकों पर दवाइयों की जांच होती है और जांच के बाद दवाई बाजारों में आती है, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह की घटना उन दवाइयों में हो जाना, ये भी जांच का विषय। ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया, ड्रग कंट्रोलर ऑफ मध्य प्रदेश, इनकी जांच करनी चाहिए, और सेम ड्रग में अगर मध्य प्रदेश के तमाम इलाकों में जो दवाइयां मेडिकल स्टोर पर और बिक रही हैं, उनकी भी विस्तार से जांच होनी चाहिए, ताकि मानव को या बच्चों को किसी भी तरह की उनकी जान को हानि ना हो। वीडियो जर्नलिस्ट अजय कटियार के साथ चेतन सेठ, इंडिया न्यूज, भोपाल। और चलिए इसी के साथ इस बुलेटिन में मेरे साथ फिलहाल इतना ही।